नमस्कार दोस्तों, गैजेट्स शिक्षा वेबसाइट की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अमर। दोस्तों, आज हमारे पास है अगारो नेबुलाइजर मॉडल नंबर 22। आगे करेंगे इसका अनबॉक्सिंग। नेबुलाइजर दवा को हवा के साथ लेने की मशीन है। तो आइए सबसे पहले जान लेते हैं इसके खास टेक्निकल फीचर्स। अगारो नेबुलाइजर मॉडल नंबर 22, 5 एयर फिल्टर्स फ्री। कंपनी से मिलेगी 1 साल की वारंटी। इसमें है रिलायबल एरोसोल डिलीवरी, लो नॉइस ऑपरेशन, बच्चों और बड़ों के लिए अलग अलग मास्क, एंगल्ड माउथ पीस, और इसके स्पेक्स हैं साउंड लेवल 60 dB से कम, वर्किंग कंप्रेसर प्रेशर मैक्स 40 PSI या उससे कम, कंप्रेसर फ्री एयर फ्लो 8 लीटर पर मिनट या उससे कम, मेडिकेशन कैपेसिटी 6 ml, नेबुलाइजेशन रेट 0.2 ml पर मिनट, पार्टिकुलर साइज रेट, वेट है 1 kg, एम्बिएंट टेम्परेचर रेंज होगा 10 डिग्री सेल्सियस से 40 डिग्री सेल्सियस तक, ह्यूमिडिटी 95% से कम, मॉडल नंबर MB22, रेटेड प्राइस 1895। हाउ टू यूज नेबुलाइजर। इसकी मेडिसिन कप में मेडिसिन डालना है, मेडिसिन कप को मास्क में लगाना है, उसके बाद मेडिसिन कप को कंप्रेसर ट्यूब से जोड़ना है, और उसके बाद मास्क को मुंह पर लगाकर मशीन को चालू कर तब तक हवा लेनी है जब तक मेडिसिन ख़त्म न हो जाए। तो आइए करते हैं इसका अनबॉक्सिंग। तो यह है ट्यूब, मास्क और अदर एसेसरीज। यह है नेबुलाइजर मशीन। इंस्ट्रक्शन मैनुअल NB22। How does the nebulizer work? What is nebulizer? The nebulizer system is a medical device designed to deliver medication prescribed by a physician to the airways of the lungs. The nebulizer and air compressor combined provides an aerosol mist for inhalation by the patient for medical treatment only. Mouthpiece, adult mask, medication cap, बच्चों के लिए mask, air tube, AC adapter, filter and cover tube. Safety information, operating the device, maintenance and storage, operating the nebulizer, after use of the nebulizer, troubleshooting guide, specifications, warranty card, Agaro nebulizer instruction manual। इसकी बनावट तो काफ़ी बढ़िया है। इसका वजन है सिर्फ 1 किलो। तो आइए खोलते हैं इसके एक्सेसरीज पाउच को। यह मेडिकेशन कैप है। आई थिंक यह बच्चों के लिए मास्क है, शायद इसको इसे फिट करना है। यह माउथ पीस, इसके द्वारा दवा हवा के साथ मुंह के द्वारा लेंगे। और यह है एडल्ट मास्क, बड़ों के लिए मास्क। यस, ऐसे फिट करना है इसको।
और यह है एयर ट्यूब। यह मशीन तो काफ़ी बढ़िया लग रहा है। अगर ब्रांड के बहुत सारे प्रोडक्ट्स मैंने टेस्ट किए हैं, इस ब्रांड के प्रोडक्ट्स काफ़ी अच्छे होते हैं। बढ़िया बिल्ड क्वालिटी के साथ साथ अच्छे फीचर्स वाला प्रोडक्ट चाहिए तो अगर ब्रांड के प्रोडक्ट्स को आप ट्राई कर सकते हैं। यहाँ इसको ऐसे जोड़ना है और इस तरफ का हिस्सा डालना है मेडिकेशन कैप में। इसका ऑपरेटिंग टाइम है 30 मिनट, यानी कि इसको अधिकतम 30 मिनट तक चलाना है। दोस्तों अगर ब्रांड के इस बढ़िया नेबुलाइजर को खरीदने का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों अगर आपको यह अनबॉक्सिंग पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए, इसे आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम।